तो भाइयों आज फिर मेरे पास एक एसी आया है जी। ओ जनरल का 1.5 टन का एसी है और जापानी मॉडल है। तो भाई ये तो हमारे कंस्ट्रक्शन वाला जो दोस्त है उसके पास था। तो इसका प्रॉब्लम ये है कि यार ये पत्थर जो है ना, पत्थर गिरा इधर लग गया है और आप देख सकते हो जो है ना पाइप इसका टूट चुका है। तो ये मैंने तो सोचा कि यार ये चेंबर शायद दूसरा डालेगा और उसने बोला यार ये बहुत महंगा हो जाएगा। तभी हम लोगों ने ये सोचा है कि इसकी सोल्डिंग खोल के और उस चेंबर को बाहर निकाल के शायद सीधे करके पाइप डाल के कोशिश करेंगे, लेकिन ये हो जाएगा इंशाल्लाह। तो ये हो जाएगा इंशाल्लाह, अभी कोशिश कर रहे हैं। अभी मैं इसके चेंबर जो है अभी खोलूँगा, खोलने के बाद मैं देखता हूँ कि यार इसको बना सकते हैं यानी, क्योंकि इसमें इतना बड़ा पत्थर सीधा अंदर चला गया। तो कंस्ट्रक्शन वाले जो लोग होते हैं उनके यहाँ ऐसे प्रॉब्लम आते रहते, क्योंकि मेरे पास यहाँ ज़्यादा कंस्ट्रक्शन का काम होता है बिल्डिंग्स एरिया का, और ज़्यादातर ही ऐसे प्रॉब्लम आते रहते। कभी यहाँ साइड के पाइप टूट जाते हैं, कभी यहाँ के पाइप टूट जाते हैं, कभी वहाँ के पाइप, कभी कभार ये लग के ये यहाँ से टूट जाता है। तो लीकेज का प्रॉब्लम आता रहता है। तो अभी कस्टमर से तो मैंने हाई रेट से ये ले लिया। अभी तो यही चीज़ सोच रहा हूँ कि यार इसको कैसे बनाना है। तो आज पूरा दिन मैंने सोचा, अभी मैंने सोच लिया है कि इसको किस तरीके से बनाना। तो इंशाल्लाह अभी मैं बनाऊंगा, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से बनेगा। अरे आगुन लगी गया सर, आगुन लगी गया सर।
मेरे ऊपर मत फेंको। इसमें डालना। बस इसका शॉट लेना है या वीडियो? जो भी करना, शॉर्ट वीडियो ले लो। सीरीज मारेंगे इसमें। चिपक रहा नहीं, सोल्डिंग चिपक रही है। तो भाइयों, मैंने इसके अंदर जो है ना चैम्बर लगा दिया है। चैम्बर लगाने के बाद अभी इसको मैं कर रहा हूँ वैक्यूम, मतलब इसकी हवा जो है वो खींच रहा हूँ। तो उसके बाद मैं इसको करूँगा कवरिंग करने के बाद मैं गैस रिचार्ज करूँगा। तो इसकी नोज़ल मैंने वैक्यूम पे लगा दी है। वैक्यूम पे लगाने के बाद इसके अंदर करेंगे गैस रिचार्ज। ये रिफ्रॉन गैस है। हाँ, तो माशाल्लाह एसी को कर दिया चालू, ठंडा ज़बरदस्त है, गैस रिचार्ज हो रहा है। अभी तक 50 तक आ गया। रिफ्रॉन गैस है 822 और माशाल्लाह कूलिंग भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है। तो दुआओं में याद रखना। ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय।